Assalamu alaikum, this is Dr. C.S. Sajjad Hussain Rizvi. In this lecture, we will study about the pin layout of the three major components. First is the memory, I/O module and CPU. Previous lectures ke andar humne ye baat dekhi ke inside a computer system, we have these three ingredients, memory unit, I/O unit and the CPU unit. Now look into inside the system, like what actually are the ITTOs of the memory. By the term ITTO is input, tools and techniques and output. Like what are the input signals for a memory, what actually is the function of a memory inside a memory, and what is the output of a memory. So hum is lecture ke andar baat karenge memory, IO module, CPU ke pin layout ke hawale se. Additionally, we would study about more insides of a memory, like what is the size of a memory, how the size can be calculated, what is the organization of a memory, organization ko kis tarike se map kiya jata hai with respect to size, in cheezon ko hum dekhenge. Starting with the memory, in a memory block, these units are actually the inputs and this is the output region. Like the read and write, because when we have a memory can be used for the read operation or it could be a write operation. Like you are transferring a data from processor to the memory or IO to the memory, or you are reading a data from memory to the processor or memory to the IO. Similarly, address are always input to the memory, because जिस तरह पिछले प्रोग्राम्स के अंदर हमने देखा कि जब हम अपने रजिस्टर्स के अंदर एड्रेस कैलकुलेट कर रहे हैं और हम एड्रेस कैलकुलेट करके सेंड करते हैं और फिर उस एड्रेस की वैल्यू फैच होती है, तो जो सेंड हम कर रहे हैं, जिस तरह हमने इंस्ट्रक्शन साइकिल स्टेट डायग्राम में देखा था कि हम एड्रेस कैलकुलेट करके और एड्रेस को सेंड कर रहे हैं मेमोरी को, तो एड्रेस इज इनपुट. And likewise, data is input for writing a data onto the memory. Output is only a data. If you are reading a value from the memory, the output would be data. Similarly, IO module has its some input signals and some output signals, like it has read signal, write signal, address signal, address of a port, internal data, external data. At the output, it can give, since they are input and output devices, so it can give return output data, external data, or some interrupt signal to the processor. So these are the inputs and the output of an IO module. Similarly, CPU has instruction set, data input, data output, interrupt and signals and as an input, control signal as an output, control signals to the memory or IO and address as output. So this is actually the pin layout of these three parts. Hame isme zyada jo cheez zehen mein rakhni hai ki kisi bhi module ki input signals kaun se honge aur output kaun se honge. Yani agar hum kahe ki memory address signal generate kar raha hai, to this would not be right. Memory only receives the address signal. अब यहाँ पे हम स्पेसिफिकली बात करेंगे मेमोरी साइज के हवाले से एंड मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन, यानी इन तीनों में से हम अभी इसको पहले एक्सप्लोर कर रहे हैं, क्योंकि अगले आने वाले लेक्चर्स में हम इंटरनल मेमोरी की तरफ जाएंगे. तो हम पहले मेमोरी के पिन लेआउट को और डिटेल में देखेंगे और इसको हम कोरिलेट भी करेंगे अपनी डाटा शीट्स के साथ, जो मुख्तलिफ मेमोरी आई सी की डाटा शीट्स अवेलेबल हैं. यहाँ हम बात करेंगे मेमोरी साइज और मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन की. यूजुअली मेमोरी साइज से मेमोरी को मेजर किया जा रहा होता है, बट ऐसा पॉसिबल है कि टू मेमोरीज हैज सेम साइज बट दे मे हैव द डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन. इसका जो सिंपल फॉर्मूला है, इट इज 2^n/m, वेयर n इज नंबर ऑफ एड्रेस पिंस एंड m इज नंबर ऑफ डेटा पिंस. इसको समझने के लिए पहले छोटा सा हम एक टेबल बना लेते हैं कि मेमोरी का साइज जब हम मेजर करते हैं वो 2^n है, यानी n इज नंबर ऑफ बिट्स. इफ 2^n
0, it's 1, 1, 2, 2, 4, 3, 8, 4, 16. आप ऑब्जर्व करें, हर दफा एक बिट बढ़ाने से मेमोरी साइज गेट डबल. लाइक इफ वी हैव 10 बिट्स इट्स 1024 1K, फॉर 11 इट बिकम्स 2K, फॉर 12 इट बिकम्स 4K. तो ये वो टेबल है जो हम रेफर करेंगे आगे आने वाली डिस्कशन में. अब यहां अज्यूम करते हैं कि वी हैव अ मेमोरी हुज साइज इज 16K. This 16K size may have the fashion of 2K by 8. 2K by 8 is 8 times 2 is 16K memory. So this 16K can be organized as 2K by 8. जिसमें ये 2K, 2K का मतलब है 2048 और 2K हमारे पास कितनी bits पे आता है, 11 bits पे. तो इसका मतलब है 2 raised to the power 11 अगर मैं करूं तो this becomes 2K. तो यहां पर एड्रेस, ये वाली जो बिट्स हैं एन, ये नंबर ऑफ एड्रेस बिट्स हैं. इसका मतलब है इस मेमोरी में 11 बिट होंगी एड्रेस के लिए और 8 बिट, एम इज नंबर ऑफ डेटा बिट्स, और 8 बिट्स इसमें होंगी डेटा के लिए. एक और एग्जांपल देख. अच्छा, इस 16K की मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, यानी इसको मैं कह सकता हूं कि 4K बाय 4, 4K बाय 4 अगेन इट इज 16K. 4K का मतलब हो गया 2 raised to the power 12. That means 12 bits are reserved for the address and 4 bits are reserved for the data. इसको हम ये भी लिख सकते हैं 8K by 2. 8K by 2 again it becomes 16K. But अगर ये 8K होगा तो 8K का मतलब है 2 raised to the power 13. Means 13 bits are for the address and 2 bits are for data. तो यहां हमने ये बात देखी कि एक मेमोरी साइज की मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन हो सकती हैं. जैसे अगर एक मेमोरी है 256K की, तो उसकी ऑर्गेनाइजेशन एक ये हो सकती है 32K by 8. 32K का मतलब है 32K is 2 raised to the power 15. तो there are 15 bits for the address and there are 8 bits for the data. इसी चीज को हम अपनी डेटा शीट से भी वेरीफाई करते हैं. मैंने यहाँ पे कुछ ICs के डेटा शीट्स नंबर लिखे हुए हैं. हम इन डेटा शीट्स को देख रहे हैं, या इसके अलावा आप कोई भी मेमोरी की डेटा शीट अगर देखें तो उसमें आपको यही फैशन मिलेगा. फॉर एग्जांपल 27C256. तो हम यहाँ पर एक डेटा शीट खोल लेते हैं 27C256 डेटा शीट. लेट्स मेक इट इन PDF. सो इस डेटा शीट में हम देख रहे हैं कि दिस इज अ CMOS EPROM ऑफ साइज 256K. अब साइज तो इसका 256 है, लेकिन इसकी ऑर्गेनाइजेशन 32K by 8 है. 32K by 8 का मतलब हमने अपने लेक्चर में देखा, 32K का मतलब है 2 raised to the power 15 और 8 का मतलब है 8 bit. तो इसमें अगर हम ऑब्जर्व करें, इस पिन की कॉन्फ़िगरेशन में देखें, तो हमारे पास एड्रेस बिट्स हमारी 15 होनी चाहिए. तो वो हम देख रहे हैं कि A0 से लेके A14 तक हमारे पास एड्रेस बिट्स हैं और डेटा बिट 8 होनी चाहिए, तो O0 से लेके O7 तक है. तो आप देखें पिन लेआउट के हिसाब से कितनी एड्रेस पिन्स होनी चाहिए, ये आपकी एड्रेस बिट्स बताएंगी. क्योंकि हमारा इसमें साइज 32K था, 32K के लिए 15 बिट चाहिए, तो 15 बिट हमने A0 से लेके A14 तक 15 बिट्स रख दिए फॉर एड्रेस. और 8 का मतलब है कि 8 हमें बिट चाहिए डेटा के लिए, तो इसमें हमने O0 से लेके O7 तक रख दिया एड्रेस के लिए. फिर हमने मेमोरी की जो पिन लेआउट पढ़ी थी, हमने इसमें बात की थी कि उसमें एड्रेस होगा, डेटा होगा, पावर सिग्नल है VCC ग्राउंड, इनेबल सिग्नल्स होंगे जैसे चिप इनेबल है, आउटपुट इनेबल है और रीड राइट सिग्नल होंगे. तो दीज आर एक्चुअली द पिन, दिस इज अ पिन लेआउट ऑफ अ मेमोरी. कुछ और डेटा शीट्स को भी हम एक एग्जांपल के तौर पे देख लेते हैं.
फॉर एग्जाम्पल 2716 एक मेमोरी है, 2716, ओके 2716, इट इज अ यूवी अल्ट्रा वॉयलेट ईपी रोम, इट्स साइज इज 16K और ऑर्गेनाइजेशन इज 2K/8. 2K/8 का मतलब है कि देयर वुड बी हाउ मैनी नंबर ऑफ बिट्स, इट वुड बी 11 बिट्स फॉर द एड्रेस एंड 8 बिट्स फॉर द डेटा. तो इसके पिन लेआउट में हम देखते हैं कि इसमें A0 से लेके A10 तक एड्रेस पिन्स हैं, यानी ये एड्रेस पिन्स आपकी A0 से A10 तक आपको 2K बना रही हैं. और 8 बिट हमें चाहिए थे फॉर डेटा, तो Q0 से लेके Q7 तक. तो यहाँ हमने एक बात ये देखी कि किसी भी मेमोरी के साइज को फर्दर ब्रीफ किया जाएगा उसकी ऑर्गेनाइजेशन से, और ऑर्गेनाइजेशन से ही हमें ये पता चलता है कि इस मेमोरी में एड्रेस बिट्स कितनी होंगी और डेटा बिट्स कितनी होंगी.